الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه حضرات گرامی سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس رب کریم نے ہم تمام کو ایک اور رمضان المبارک نصیب فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ کی اس توفیق ارزانی پر ہمیں اور آپ کو اللہ کی شکر گزاری کرنی چاہیے. سبحان اللہ، الحمدللہ، ولا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. پھر اس کے بعد آپ تمامی احباب کو رمضان المبارک کی مبارک بادی پیش کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو صحت و تندرستی کے ساتھ رمضان المبارک کا کما حق ہو حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے. رمضان کے فیوز، برکات، رحمتیں، برکتیں، سعادتیں، مغفرتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. آمین یا رب العالمین. حاضرین، جیسے کہ میرا معمول ہے کہ رمضان کے فجر کے بعد کوئی ایک اہم سیریز لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں، اور اس سے پہلے شروع کے ایک دو دن رمضان کے احکام اور مسائل پر گفتگو ہوتی ہے. حاضرین، رمضان کے احکام اور مسائل کے تعلق سے آج ہم مختصراً چند باتیں معلوم کریں گے. ابھی میں نے آپ کے سامنے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 183 پڑھی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس میں رمضان کی فرضیت، اس کی اہمیت اور تاریخ کو بیان کیا. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، کتب علیکم الصیام، رمضان کے روزے تم پر فرض قرار دیے گئے جس طرح سے تم سے پہلے والے لوگوں پر فرض تھے، تو یہ روزے ہم سے پہلے والی امتوں پر بھی فرض تھے. اور پھر اس امت پر فرض قرار دیا گیا تو یہ گویا کہ فرض ہے. اور اس کا فائدہ کیا ہے؟ فرمایا لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ. تو رمضان المبارک کے روزے کے مقاصد میں سے اہم مقصد ہے کہ متقی اور پرہیزگار بنے. تقوی حاصل کرنا یہ گویا کہ اس کے اولین مقاصد میں سے ہیں، حصول تقوی. تقوی کیا ہے اور اس کو کیسے حاصل کر سکتے ہیں، یہ بہت اہم بات ہے. یاد رکھیے، ہر طرح کے مسئلے کا حل تقوی ہے. تقوی میں اللہ تعالیٰ نے ہر طرح کے مسائل کا حل رکھا ہے، سلوشن رکھا ہے. تقوی کے ذریعے سے اللہ کی مغفرت، اللہ کی رحمت، اللہ کی برکتیں، پھر اسی طرح سے روزی روٹی، مصیبتوں سے، پریشانیوں سے نجات، ہر طرح کے فائدے والا عمل ہے تقوی. اور تقوی حاصل کرنے کے لیے ہمارے پاس ایمان کامل ہونا چاہیے، ایمان ہمارے پاس مضبوط ہو، ساتھ ہی ساتھ ہمارے پاس اللہ تبارک تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اعمال ہو، نبی کے طریقے پر اعمال انجام دیے جائیں. حاضرین، حصول تقوی کے لیے اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
जो आदमी ईमान के साथ सवाब की उम्मीद से रमज़ान के रोज़े रखें, उसके पिछले सारे गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। रमज़ान के तमाम आमाल का मकसद है हुसूल मगफिरत, अल्लाह माफ़ कर दे, माफ़ कर दें। रमज़ान के रोज़े के लिए भी कहा कि मगफिरत, मन कामा रमज़ान ईमान इहतिसाबा, जो रमज़ान के क़याम करता है ईमान के साथ सवाब की उम्मीद से, उसके गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। मन क़ामा लैलतुल क़द्र ईमानन वहतिसाबा गुफिर लहु मा तक़द्दमा मिन ज़म्बी, लैलतुल क़द्र का जो क़याम करता है उसके भी गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने भी सवाल किया, तिर्मिज़ी की हदीस है कि हमें लैलतुल क़द्र मिल जाए तो क्या दुआ पढ़ें, उसमें भी यही बात है, मगफिरत वाली बात है। अल्लाहुम्मा इन्नका अफुव्वुन तुहिब्बुल अफ्वा फ़ाफ़ अन्नी, ऐ अल्लाह ताला तू माफ़ करने वाला है, माफ़ी को पसंद करता, तू मुझे माफ़ फरमा। तो उसके लिए हमें रोज़ा रखना है दो शर्तों के साथ, ईमान और एहतिसाब। ईमान और एहतिसाब के साथ हमें रोज़ा रखना है तो हमारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे, और गुनाह जब माफ़ हो जाए तो हम अल्लाह के पास सुरखरू होंगे और हमें तकवा का मुकाम मिल जाएगा। तो रोज़े के मकासद हम हासिल कर सकते हैं। सबसे पहली बात है कि मगफरत हासिल हो जाए, माफ़ी मिल जाए। इसीलिए नबी ने फरमाया जिसको रमज़ान का महीना मिला और वो अपने गुनाहों की माफ़ी नहीं करा सका, सबसे बड़ा बदनसीब है वो। माफ़ी मिल जाए तो तकवा हासिल हो जाएगा, तकवा हासिल हो जाए तो रमज़ान के रोज़े के आमाल के मकासद हम पा लिए हैं। ईमान, पहली शर्त यह है कि रमज़ान के रोज़े हम ईमान के साथ रखें। ईमान किसको कहा जाता है? ईमान, ईमानियात में आप जानते हैं कि ईमान के छः पिलर्स हैं। अल्लाह पर ईमान, अल्लाह के फरिश्तों पर ईमान, अल्लाह की किताबों पर ईमान, अल्लाह के भेजे हुए रसूलों पर ईमान। अल्लाह तबारक ताला ने जो आखिरत रखा है तो आखिरत पर ईमान, और छठी चीज़ है तकदीर के अच्छे और बुराई पर ईमान। अच्छी बुरी तकदीर जो भी है ये अल्लाह की तरफ से है, इन पर हमारा ईमान होना चाहिए। ये सारी ईमानियात को आदमी पूरा करता है तो उसका ईमान मुकम्मल है, ईमान मुकम्मल होता है। अल्लाह पर ईमान का क्या मतलब है? हमने ज़बान से कह दिया आमनतु बिल्लाह तो काफ़ी हो गया? नहीं, अल्लाह पर ईमान में सबसे पहले अल्लाह के माने समझना है। हर तरह की इबादत व बंदगी के हकदार को अल्लाह कहा जाता है। अल्लाह कहाँ है? अल्लाह सातों आसमान के ऊपर अर्श पर हैं। अल्लाह को हर जगह मानना कुफरी अकीदा है। अगर कोई ये कहता है कि अल्लाह ताला हर जगह है तो वो मोमिन नहीं है, उसका ईमान मुकम्मल नहीं है। तो जाहिर सी बात है, ईमान की शर्त में हम आए ही नहीं तो आगे के फायदे हासिल होंगे ही नहीं, ना हमारे रोज़े, ना नमाज, ना सदकात खैरात, ना क़याम सियाम, कुछ भी कबूल नहीं होने वाले हैं, तो हम रमज़ान के मकासद को पा ही नहीं सकते हैं। अल्लाह ताला सातों आसमान के ऊपर अर्श पर हैं। सूरह तौहा आयत नंबर 5 में अल्लाह ने फरमाया अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, रहमान की ज़ात जो अर्श पर मुस्तवी है, अर्श पर मुस्तवी है, सातों आसमान के ऊपर 8 जन्नतें हैं, 8ों जन्नत के ऊपर अल्लाह का अर्श है, अल्लाह ताला उस अर्श पर मुस्तवी है, और अल्लाह का इल्म जर्रे जर्रे को है। अंधेरी रात में काले पत्थर पर काली चींटी भी चलकर जाए, अल्लाह को उस चींटी का और उस चींटी के पैर की आहट का भी इल्म होता है। अल्लाह अलीम बिज़ाति सुदूर, अल्लाह दिलों वाली बातों को जानता है। यह हमारा ईमान होना चाहिए। आम तौर से उर्दू में एक जुमला बड़ा मशहूर है कि अल्लाह को हाजिर और नाजिर समझकर कहता हूँ, बोलते नहीं बोलते, अल्लाह को हाजिर और नाजिर समझकर कहता हूँ। ये जुमला अकीदे के एतबार से सही नहीं है, ईमान के एतबार से सही नहीं है। अल्लाह ताला नाजिर तो हैं, अल्लाह हाजिर नहीं है। कुरान और सुन्नत का मुताला कर लीजिए, कहीं भी ये लफ्ज़ नहीं आया हुआ है
हाजिर मौजूद प्रेजेंट नहीं आया हुआ है। अल्लाह करीब है, करीब होने के लिए प्रेजेंट होना ज़रूरी नहीं है। अल्लाह अपने इल्म के एतबार से, अल्लाह अपने नॉलेज और नज़र के निगाह के एतबार से करीब हर चीज़ को देखता है, क्योंकि सारी कायनात अल्लाह के सामने एक डॉट बल्कि एक नुक्ता और एक धब्बे के बराबर भी नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वसीया कुर्सीयुहु समावाति वल अर्द, आयतुल कुर्सी के तफसीर में इब्ने जरीर तबरी ने इसको नकल फरमाया, शेख अल्बानी ने इसकी सनद को जय्यद करार दिया है कि अल्लाह की जो कुर्सी है अल्लाह के पैर रखने की जगह है। कैसे? इमेजिन नहीं करना है, मिसाल नहीं देना है। और ये कुर्सी इतनी अजीम है, सातों आसमान और जमीन को उठाकर कुर्सी में रख दो तो कुर्सी में एक अंगूठी के बराबर जगह लेंगे। ये सातों आसमान और जमीन अल्लाह की कुर्सी के मुकाबले में एक अंगूठी के बराबर भी नहीं है। अल्लाह की कुर्सी कितनी अजीम है। और अल्लाह ताला जिस पर मुस्तवी है वो अर्श है। कहा कि कुर्सी को उठाकर अगर अर्श पर रख दो तो कुर्सी अर्श के उतनी ही जगह ले, एक अंगूठी के बराबर। तो अल्लाह का अर्श कितना अजीम है, अल्लाह अकबर। इसीलिए अर्श अजीम कहा जाता है। और उस अर्श को बनाने वाला अल्लाह ताला कितना अजीम होगा, इसलिए अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, ग्रेटेस्ट है। अब सारी कायनात अल्लाह के सामने क्या है, एक तिनके के बराबर भी नहीं है। अल्लाह को हर चीज़ का इल्म है। फिर हमें ईमानियत में ये इल्म होना चाहिए कि रसूल अंबिया ये इंसान थे, ना कोई बश ना कोई नूर है, ना वो आलिमुल गैब हैं। गैब की खबरों का इल्म अल्लाह के सिवा कोई और नहीं जानता है। फरिश्तों पर हमारा ईमान हो और ये ना सोचे कि ये फरिश्ते अल्लाह की उलूहियत में शामिल है। अंबिया में से कोई अल्लाह के मुकाम को पा सकते हैं। नबियों को अल्लाह के मुकाम पे बिठा देना और ये कहना कि अल्लाह की झोली में वहदत के सिवा क्या है, जो कुछ मांगना है मांग लेंगे मोहम्मद से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, याद रखो ये शिर्किया और कुफ्रिया कलिमात है। हमारा ईमान ही सही नहीं हुआ। हम नबी को हाजिर मानते, नाजिर मानते हैं, नबी के लिए वो काम करते जो अल्लाह के लिए करना है। बड़े बुजुर्गों के साथ हम उनकी कदम बोसी करते, उनके तवाफ करते, नजर व नियाज करते, ये सब अल्लाह के लिए काम करना है, गैरुल्लाह के लिए कर रहे हैं। हमारा ईमान ही सही नहीं हुआ। मन सामा रमदाना ईमाना, पहले ईमान सही करो, अकीदा सही करो, तौहीद सही करो, शिर्क बिदात खुराफात से बचो, अवहमात से बचो, तब जाकर आपके आमाल अल्लाह के पास काबिल कबूल होंगे। दूसरी शर्त वहतिसाबा, सवाब की उम्मीद। अहले इल्म ने लिखा है सवाब की उम्मीद का मतलब होता है नबी के तरीके पर काम किया जाए। तो आइए हमारे रोज़े नबी के तरीके पर हो, उसके लिए कुछ मसाइल मालूम करते हैं। सबसे पहली बात, हम रमज़ान के रोज़े रखने से पहले नियत करते हैं। तो आइए हम नियत के ताल्लुक से मालूम करते हैं कि नियत का क्या मसला है, नियत कब रखना, क्या कब करना, कैसे करना है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में फरमाया, सही बुखारी की रिवायत है, मन लम युजमिअ सियाम क़ब्ल अल-फज्र फला सियाम ला, जिसने फजर से पहले रोजे की नियत नहीं की उसका रोजा नहीं होता है। रोजे की नियत आपको फजर से पहले करना है, यानी फजर से मुराद फजर सादिक, अजान होने से पहले आपको रोजे की नियत करना है। अब भाई रोजे की नियत कैसे करना है, पहली बात नियत किसको कहा जाता है, नबी के तरीके पर करना है। नियत इंग्लिश में क्या बोलते हैं, नियत को आप लोग इंग्लिश अच्छी तरह जानते हैं, इंटेंशन। आपके पास मोबाइल है, सबके पास नेट भी है, फौरन मारिए इंटेंशन, डेफिनेशन ऑफ इंटेंशन निकालिए। कोई निकाले, आप खुद करें भाई, डेफिनेशन ऑफ इंटेंशन। इंटेंशन इसको किसको कहा जाता है, अगर उसमें कुछ वर्बल है तो आप मुझे बताइए। उसमें खुद लिखा रहता है कि ये वर्बल नहीं होता है, जबानी कुछ नहीं होती है। नियत का ताल्लुक दिल से होता है, नियत का ताल्लुक दिल से होता है, जबान से इसका ताल्लुक नहीं होता है, जबान से इसका ताल्लुक नहीं होता है। अरबी डिक्शनरी उठाएंगे तो लिखा रहता इरादतुल कल्ब, दिल के इरादे को नियत कहा जाता है। आप कल या परसों दो चार दिन पहले 4 बजे उठ के खाए, 4:30 बजे उठे, खाए उस वक्त पिए, नहीं ना,
आज आप उस वक्त उठे, क्यों उठे, अलार्म रखे कि मुझे 4 बजे 4:15 को उठना है, क्यों रखा आपने? रोजे रखना, किसके रोजे? शाबान के, रमजान के। नियत होगी नहीं होगी, यही दिल का इरादा है। आपका सफर है कहीं, आपको निकलना है और आप किसी दिन 3 बजे उठे 4 बजे उठे, उठने के बाद चाय पिए, नाश्ता किए, निकले, क्या इरादा? चाय नाश्ता क्यों पिए आप? इरादा क्या है? सफर करना है, ट्रैवल करना है। तो वो दिल का इरादा यही नियत है। दिल का इरादे को नियत कहा जाता है। नियत में वर्बल कुछ नहीं होता है, जबानी नियत करना बिदात है। क्या कह रहा हूं? बिदात। और बिदाती का कोई अमल अल्लाह कबूल नहीं करता है। नबी ने फरमाया, मन अहदथा फी अमरिना हादा मा लैसा मिनहु फहुवा रद्द, जो हमारे इस दीन में कोई चीज ऐसी बनाता है जिस पर हमारा हुक्म नहीं है, वो रिजेक्टेड है, वो मर्दूद है। अब नियत, दिल का इरादा। लोग देखे होंगे कि वो जबानी नियत कराते हैं कि भाई नियत कर लो, नियत कर लो। क्या नियत कराते हैं? बिसौमि गदिन नवैतु लिल्लाह, बिसौमि गदिन अल्लाहुम्मा फ़ग़फ़िरली मा क़द्दमतु वअख़्खरतु, इस तरह से कुछ करते हैं। या अल्लाहुम्मा असूमु गदल लका फ़ग़फ़िरली मा क़द्दमतु वअख़्खरतु, ये कुछ अलग अलग नियत कराते हैं। आइए इस नियत का जायजा। पहली बात, वर्बल नहीं है नियत, है ना, तो वर्बल कर रहा है ये गलत है। अब क्या ये हदीस में है? हदीस की जितनी किताबें खंगाल लीजिए, कहीं भी ये दुआ नहीं है। आपको मैं ये स्टेज से ये 16वीं मर्तबा में बता रहा हूं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से 16 साल, ये 16वां रमजान है मैं बता रहा हूं, आज तक किसी ने दलील नहीं लाई है। आज भी ओपन चैलेंज है, लाके दिखाओ किसी भी हदीस की किताब में ये दुआ हो और नहीं है, अल्लाह के वास्ते सही चीज पर, नबी के तरीके पर आ जाओ। अब उसके बाद देखो, माने के एतबार से भी अल्लाहुम्मा असूमु गदल लका माने है, ऐ अल्लाह ताला मैं कल तेरे लिए रोजा रखूंगा। अब उठाओ गाइन दाल का माना क्या होता है, इंग्लिश में देख ले, इसके माने टुमारो, कल। मैं कल का रोजा रखूंगा अल्लाह तेरे लिए। रोजा आज का है, चाहे अंग्रेजी ग्रेगोरियन हिसाब से हो, ग्रेगोरियन हिसाब से हो या हिजरी कैलेंडर के हिसाब से हो, 12 बजे के बाद तो आज ही है, आज ही है। तो रोजा रख रहे हैं आज का, नियत कर रहे हैं कल की, ये भी गलत है। चोरी पकड़ी गई, जिसने बनाया है उसकी अकल मारी गई थी कि कल कहा गदन लका, कल का रोजा रखता हूं। अरे भाई रोजा आज का है, और अगर आप आखिरी रोजे के दिन कहेंगे तो झूठा है आप। क्यों? आप कह रहे हैं अल्लाह कल मैं रोजा रखूंगा और ईद मनाकर गबागब खा रहे हैं, झूठा कहेगा। याद रखिए मेरे भाइयों, इसका कोई प्रूफ नहीं है, ये बिदात खुराफात है। एक बार पड़ोस के एक मस्जिद में ऐसा हुआ कि फजर की नियत कर लो भाई, नियत कर लो भाई रोजे की, और नियत कराने जाकर क्या पढ़ा दिए मालूम है? रोजा इफ्तार करने की दुआ पढ़ा दिए, अल्लाहुम्मा लका सुमतु अला रिज़्किका अफ्तरतु। सबका रोजा टूटा कि नहीं टूटा? अरे जबानी बोल डालेना, अरे अल्लाह मैंने इफ्तार कर लिया, जबानी बोले कि नहीं बोले हैं? जब जबान से बोल दिए तो रोजा टूट गया है सबका। नहीं नहीं, मेरी इंटेंशन वो नहीं थी। मतलब क्या हुआ? इंटेंशन का ताल्लुक जबान से नहीं होता है, बात समझ आ रही है? इंटेंशन का ताल्लुक जबान से नहीं होता है, इसका ताल्लुक सरासर दिल से है। इसी को नियत कहा जाता। नियत का मतलब है कि आप दिल में इस बात को रखें, दिल से जो आप इरादा करते उसी को नियत कहा जाता है। आज हमने रोजे की नियत के ताल्लुक से मालूम किया, दिल का इरादा हो गया, आप उठे सहरी किए और उसी में आपकी नियत हो गई है। सहरी करना चाहिए, सहरी में बरकत है। नबी ने फरमाया, तसहरु फइन्ना फिस्सुहूरी बरका, सहरी के वक्त में उठो सहरी किया करो। सहरी नहीं बोलना, सहरी, सीन को जबर के साथ। सहरी के माने होता सिहरुन, जादू, सीन को जेर के साथ, जादू, सीन को जबर के साथ। सहरी का वक्त जो फजर से पहले का वक्त होता है, उस वक्त ये बरकत वाला वक्त है, दुआएं कबूल होती, अल्लाह करीबी आसमान पे आता है। इसीलिए नबी ने फरमाया, कम से कम अलव जुरअतन मा, एक घूंट पानी इसे ही पी लिया करो, उसमें बरकत है, उसमें तवा नहीं है, उसमें कुव्वत है, उसमें ताकत है, बरकत है। लेकिन हम क्या करते हैं? देर से जागते हैं और उसके बाद उठ नहीं पाते हैं। बगैर सहरी के रोजा हो तो जाएगा, बगैर सहरी के रोजा हो जाएगा। अब जो सो गया है और इरादा था, अब उठ नहीं पाया,
एकदम उठा है वो फजर के बाद, क्या उसका रोजा होगा? नहीं होगा। रोजा होगा, क्यों? उसकी नियत हो गई थी पहले से ही। तो सहरी के बगैर भी आपका रोजा हो जाएगा, नियत हो गई थी पहले, जबान से ना भी करो, दिल में इरादा हो गया है, सहरी का एहतमाम करें। और सहरी में नबी ने फरमाया सबसे बेहतरीन सहरी यह है कि खजूर पानी से किया करो, खजूर पानी का इस्तेमाल किया कीजिए, और सहरी में ये जो तेल के मसालेदार ये सब जरा कम खाया कीजिए, ताकि रोजे की जो रूहानियत और स्प्रिट है कि आपको भूख लगे, भूख का एहसास हो, ये सब होना चाहिए। और फिर ये याद रखें कि रोजे में नियत हमारी डाइटिंग ना हो, रोजे की नियत हमारी डाइटिंग ना हो कि रोजा रख रहा है क्यों, वजन कम करना, डाइटिंग करना, ये है तो याद रखो सवाब से महरूम हो जाएंगे। इरादा इबादत का होना चाहिए, नियत इबादत, नबी की सुन्नत, अल्लाह का हुक्म, अल्लाह की इबादत, उसमें अल्लाह ने बहुत सारे दुनियावी फायदे, जिस्मानी फायदे रखा है। दुआ कीजिए रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको रमजान मुबारक के रोजे नबी के तरीके पर रखने की तौफीक अता फरमाए। इलाल आलमीन हम तमाम मुसलमानों की जान माल इज्जत आबरू दीन और ईमान अहलो अयाल की हिफाजत फरमा, सारे मुसलमानों की परेशानियों को दूर फरमा। अल्लाह ताला इस रमजान मुबारक को हमारे लिए हर एतबार से बाइस मुबारक बना। अल्लाह तो हमारे गुनाहों को, खताओं को, गलतियों को माफ़ फरमा। अल्लाह ताला हमारे टूटी फूटी इबादतों को शर्फ कबूलियत से नवाज। अल्लाह तो हमें रमजान के लिए सही सलामत रख, तंदुरुस्ती के साथ, सेहत व आफियत के साथ रख। अल्लाह तो हमारे हर चीज़ में बरकत अता फरमा दे। अल्लाह मुसलमान जो जहाँ जैसे परेशान हाल है, अल्लाह तो उनकी परेशानियों से उनको नजात दे, जो बेघर है उनको घरों को वापस कर दे। अल्लाह तो जालिमों से काफ़ी हो जा, अल्लाह तो मजलूमों की मदद पहुँचा। अल्लाह तबरक ताला हर एतबार से तू इस रमज़ान को इत्मीनान और सुकून का रमज़ान बना दे। अल्लाह तू हमारे इस रमज़ान में हर तरह के खैर व बरकत अता फरमा दे। अल्लाह ताला जो मुसलमान मौजूद हैं उनके दिलों की जायज़ मुरादों को, तमन्नाओं को पूरा फरमा, जो कुछ मांगने से रह गया अल्लाह तो अपनी शान से नवाज दे। जब तक दुनिया में रखना ईमान अमान के साथ रखना, खातिमा बिल खैर फरमाना, कब्र के सवालात में साबित कदमी अता फरमा के हशर के मैदान में नबी के दस्ते मुबारक से पीना नसीब फरमाना, हौज़े कौसर से पीने के बाद नबी की शफात और रफाकत नसीब फरमा के जन्नतुल फिरदौस के आला इल्लीगिन में जगह इनायत फरमाना। आमीन। واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك صلى الله على نبينا محمد।